का सिग्नल मिल गया और अभी चंद लम्हात बाद हमारी ट्रेन यहाँ से डिपार्ट करेगी जी। दोस्तों अभी हमारी ट्रेन यहाँ पे 15 मिनट का स्टॉप कर गई है, क्योंकि हमारी ट्रेन यहाँ पे 15 मिनट बिफोर पहुँची थी और अभी राइट टाइम जो है ना जंक्शन को बाय बाय कर रही है। और अभी नेक्स्ट जो आने वाला स्टॉप होगा वो होगा जी जमट रेलवे स्टेशन, और वहाँ पे भी ट्रेन 1 मिनट की स्टॉप करेगी जी। ये है जी क्वाट वाली लाइन, राइट साइड पे आप देख रहे हैं जी, जिसके ऊपर क्वाट एक्सप्रेस ट्रेवल करती है और हमारी ट्रेन यहाँ से सीधी डाइवर्ट होकर मेन लाइन 2 के ऊपर रवाना होगी है जी।
ट्रेन अभी पहुंची हुई है जी जमात रेलवे स्टेशन पे। ट्रेन यहाँ पे भी 1 मिनट स्टॉप करेगी और इसके बाद जो नेक्स्ट स्टॉप होगा वो होगा जी छब रेलवे स्टेशन पे। यहाँ पे सवारियाँ नहीं है लेकिन उतरने वाले मुसाफिर बहुत ज़्यादा है जी। आज से 3 दिन पहले यहाँ पे अटक पैसेंजर डीरेल हुई थी और